हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक न्यू टॉपिक, स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप से जुड़े जितने भी क्वेश्चंस हैं, जितने भी क्वेश्चंस हमारे दिमाग में आए, सबके आंसर को लेकर के हम आपके सामने आए हैं। तो क्वेश्चंस कौन कौन से हैं वो सुन लीजिए, उसके बाद एक एक क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज स्टेथोस्कोप? स्टेथोस्कोप क्या है? व्हाट इज द पार्ट ऑफ स्टेथोस्कोप? इसके पार्ट कौन कौन से हैं? टाइप्स ऑफ स्टेथोस्कोप, कितने टाइप्स के स्टेथोस्कोप होते हैं? और हाउ टू यूज स्टेथोस्कोप करेक्टली, करेक्ट मैनर में स्टेथोस्कोप कैसे यूज करते हैं? देन हाउ टू वर्क, स्टेथोस्कोप कैसे वर्क करता है? देन नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा है कि व्हाट इज द पॉइंट वेयर वी प्लेस स्टेथोस्कोप एंड हियर द साउंड ऑफ द हार्ट एंड द साउंड ऑफ द लंग्स। तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो सबसे पहले अगर हम स्टेथोस्कोप की बात करें तो स्टेथोस्कोप को आम भाषा में लोग आला के नाम से भी जानते हैं। स्टेथोस्कोप एक ग्रीक वर्ड है और टू वर्ड से मिलकर बना है। एक है स्टेथोस और दूसरा है स्कोप। स्टेथोस मीन्स होता है चेस्ट, स्कोप मीन्स होता है इंस्ट्रूमेंट, मीन्स सीइंग या हियरिंग। तो स्टेथोस्कोप की हेल्प से हम जो है जो अस्कल्टेशन होता है उसको हम मेजर करते हैं, मीन्स हार्ट और लंग्स की साउंड जो है हम सुनते हैं। अदर भी साउंड सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप की हेल्प से, लाइक इंटेस्टाइन के मूवमेंट के साउंड भी हम हियर कर सकते हैं। साथ ही साथ ब्लड फ्लो जो हमारे वेन्स या आर्टरीज में हो रहा है उसे भी हम हियर कर सकते हैं। तो अब अगर हम बात करें पार्ट की, ये कौन कौन से पार्ट्स होते हैं स्टेथोस्कोप के, तो सबसे पहले हम बात करें तो ये जो हमारा है ये है चेस्ट पीस। क्या है? चेस्ट पीस। जो स्टेथोस्कोप जो हमारा है ये हम एडल्ट के लिए भी यूज कर सकते हैं, पीडियाट्रिक के लिए भी यूज कर सकते हैं। पीडियाट्रिक मीन जो छोटे बच्चे होते हैं, एडल्ट्स तो आपको पता ही होगा। तो ये चेस्ट पीस है, ये 45 mm की है जो कि एडल्ट के लिए हम यूज करते हैं। इसके जस्ट अपोजिट जो है ये 35 mm की है चेस्ट पीस जो कि हम पीडियाट्रिक के लिए यूज करते हैं। हालांकि जो और स्टेथोस्कोप हैं कुछ में क्या होता है कि सिंगल चेस्ट पीस मतलब होती है जो है केवल एडल्ट के लिए या तो होगा या पीडियाट्रिक के लिए होगा, तो उनके पीछे क्या होता है? बेल होता है। तो ये पहला पार्ट हो गया चेस्ट पीस। जो चेस्ट पीस को और ये आपकी फ्लेक्सिबल ट्यूब है इसको जो कनेक्ट करता है ये वाला पार्ट क्या है? आपका स्टेम है। क्या है? स्टेम है। और ये फ्लेक्सिबल ट्यूब है जो कि आपको पता ही है। फिर हम बात करें तो ये हमारा हेड सेट है और इसके भी टू पार्ट्स होते हैं। ये जो है आपका ये क्या है? ये है ईयर ट्यूब और ये क्या है? ईयर पीस है। तो ये आपके स्टेथोस्कोप के पार्ट हैं। अब हम अगर बात करें कि स्टेथोस्कोप कितने टाइप्स के होते हैं, तो स्टेथोस्कोप जो है वैसे तो बहुत सारे टाइप्स के होते हैं पर बेसिकली हम टू की बात करते हैं। पहला है एकास्टिक स्टेथोस्कोप, दूसरा है इलेक्ट्रिकल स्टेथोस्कोप। एकास्टिक स्टेथोस्कोप मीन्स जो हमारे पास है ये एकास्टिक स्टेथोस्कोप है। इसमें क्या होता है कि जो हमारे साउंड्स हैं वो चेस्ट पीस में आए, चेस्ट पीस से ईयर ट्यूबिंग के जरिए हमारे जो है ईयर ट्यूब में आए और ईयर ट्यूब से जो है ईयर पीस में और हमारे मतलब ईयर में गए और उसकी मैकेनिज्म हुई साउंड की जो प्रोसेसिंग होती है सुनने की, उसके बाद हम सुन लिए। ये तो इसके ज़रिए होता है। तो लेकिन इसके कुछ डिमेरिट्स भी हैं। क्या हैं डिमेरिट्स? बहुत माइनर डिमेरिट्स हैं, वैसे कोई खास नहीं, पर हाँ हैं तो हैं। क्या डिमेरिट्स है कि इससे जो साउंड का लेवल होता है वो उतना तेज नहीं होता जितना तेज जो है हम इलेक्ट्रिकल स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। दूसरी क्या डिमेरिट इसकी होती है? पहले तो साउंड का लेवल हो गया, दूसरा ये हो गया कि जब हम इलेक्ट्रिकल स्टेथोस्कोप का यूज करते हैं तो उसे स्टेथोफोन के नाम से भी जानते हैं। तो उसमें जो हमारा आउटपुट है उसको मतलब ऑडियो के जरिए भी सुन सकते हैं, मीन्स इसमें भी ऑडिबल है उसमें भी ऑडिबल, पर उसमें प्लस पॉइंट क्या है कि उसमें जो है हम वीडियो के जरिए भी मतलब विजुअल भी देख सकते हैं चला करके। तो ये जो है उसमें और इसमें डिफरेंस है। अब हम बात करते हैं कि इसको हम करेक्टली कैसे यूज करें, कैसे यूज करते हैं करेक्टली। बहुत सारे लोग यूज करते हैं पर कभी कोई गलत तरीके से यूज करते हैं, इस वजह से अच्छे से सुनाई नहीं देता है
और फिर दोष देते हैं कि हमारा स्टेथोस्कोप ख़राब हो गया या जो भी। तो क्या तरीका होता है सही से यूज करने का स्टेथोस्कोप, इसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जब आप स्टेथोस्कोप को यूज करें तो ये जो आपका ईयर पीस है, ये जो है अबे फ्रॉम योर फेस, फेस से दूर होना चाहिए, मतलब फेस की तरफ नहीं होना चाहिए। देखिए ये हमारे फेस के अपोजिट डायरेक्शन है, देखिए ये तो फेस की तरफ नहीं है। ऐसा क्यों होना चाहिए? क्योंकि जो हमारी ये जो है ईयर ट्यूब होती है, मीन्स ऑडिटरी कैनाल होती है, वो यहाँ से ईयर से इस तरह से थोड़ा आई होती है। तो इसलिए ऐसा होगा तो हमारे ईयर में पूरी तरह से फिट बैठेगा इस तरह से, और फिर हम साउंड को सुन सकते हैं अच्छे से आवाज़ आ रही है। तो ये होता है सही तरीका पहनने का। लेकिन अब हम अगर रांग में आप पहनते हैं तो क्या दिक्कत हो सकती है, देखिए वो भी हम आपको बता रहे हैं। रांग में पहनने से क्या होगा कि जो है हमारी जो ईयर है, ईयर की ऑडिटरी कैनाल ट्यूब है, ऑडिटरी कैनाल है, वो इस साइड इस तरह से थोड़ा है यहाँ से। अगर हम इस तरह से कर रहे हैं, देखिए चेस्ट पीस जो है, सॉरी चेस्ट पीस कह रहे हैं, आई जो ईयर पीस है हमारी तरफ है ये। तो इससे क्या होगा कि जो है हमारे जो हम ईयर में लगाएंगे तो पूरी तरह से फिट नहीं होगा, और जो यहाँ से साउंड आएगी चेस्ट पीस के थ्रू वो यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगी और बाहर निकल जाएगी, मतलब पूरी तरह से क्लियरली सुनाई नहीं देगा। तो ये जो है रॉन्ग वे होता है यूज करने का, और वो राइट वे होता है। तो ये चीज़ होती है। अब हम बात करते हैं कि ये वर्क कैसे करता है, इसमें साउंड आती है तो कैसे हमें सुनाई दे देता है, क्या रीजन होता है, कैसे वर्क करता है। तो ये जो है एक प्रिंसिपल है, साउंड का प्रिंसिपल होता है, वो है मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड होता है, उसके जरिए सुनाई देता है। जैसे कि हम आपको बता रहे हैं, जैसे हमने क्या किया, इसको अपने चेस्ट पर प्लेस किया, ये हमारी स्टर्नम बोन है, ये हमारा राइट साइड है, ये हमारा लेफ्ट साइड है। तो जो हमारे राइट साइड होता है, जो हमारा सेकंड इंटरकास्टल स्पेस होता है, यहाँ पर क्या होती है, हमारी एओर्टिक एरिया होती है, यहाँ से हम सुन सकते हैं। हमने यहाँ चेस्ट पीस प्लेस कर दिया मान लीजिए, तो यहाँ प्लेस करने से क्या हुआ कि यहाँ जितने भी साउंड प्रोड्यूस हो रहे हैं हमारे लंग्स के, तो जो साउंड प्रोड्यूस होंगे, जैसे लंग्स हमारा पंप करेगा, साउंड प्रोड्यूस हुआ तो हमारा जो है थोरैक्स रीजन जो है वाइब्रेट करेगा, क्योंकि साउंड जहाँ भी प्रोड्यूस होता है वहाँ पर वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है, और वो वाइब्रेशन हमारा जो है चेस्ट पीस कैच करेगा। जैसे चेस्ट पीस वाइब्रेशन कैच करेगा, तुरंत जो हमारी जो फ्लेक्सिबल ट्यूब है इसके जरिए जो है हमारे ईयर ट्यूब में आएगा, और हमारे ईयर पीस के थ्रू हमारे ईयर में जाएगा, और जो हियरिंग की मैकेनिज्म है उसके बाद हमें जो है साउंड सुनाई देगी क्लियरली। इसको हम मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड क्यों प्रिंसिपल बोलते हैं, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, क्यों? क्योंकि जैसे ही हम यहाँ प्लेस किए हुए हैं तो जितने भी साउंड, जितनी बार हमारे हार्ट बीट कितना होता है, हम नॉर्मली 72 बोलते हैं, वैसे 70 to 80 रेंज अगर बोले तो 72 टाइम्स मान लीजिए अगर हमारा हार्ट पंप कर रहा है तो 72 टाइम्स वाइब्रेशन वो लेगा, वाइब्रेशन लेगा और भेजेगा। तो इसलिए मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड प्रिंसिपल यहाँ बोला गया, प्रिंसिपल ऑफ मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। तो ये मैकेनिज्म होती है कि स्टेथोस्कोप हमारा इस तरह से वर्क करता है। तो ये चीज़ है। अब हम बात करते हैं कि अगर हमें हार्ट साउंड सुनना है या लंग साउंड सुनना है तो कहाँ पर स्टेथोस्कोप प्लेस करें, कोई पॉइंट तो हमें पता होना चाहिए, तभी तो हम प्लेस करेंगे, ऐसे कहाँ प्लेस कर देंगे। तो देखिए, जो हमारा ये है स्टर्नम बोन, ये हमारा राइट साइड है, ये हमारा लेफ्ट साइड है। तो स्टर्नम बोन जो होती है उसके राइट साइड में जो हमारा ये फर्स्ट रिब, सेकेंड रिब, थर्ड रिब, जो हमारा सेकेंड इंटरकास्टल स्पेस है, यहाँ पर हमारी एओर्टिक एरिया होती है। यहाँ पर हम स्टेथोस्कोप प्लेस करके और हम जो है हार्ट साउंड सुन सकते हैं। देन अगर हम बात करें तो इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब राइट साइड ऑफ द स्टर्नम, मतलब सॉरी लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम, ये तो राइट साइड ऑफ द स्टर्नम हो गया जहाँ पर एओर्टिक एरिया थी। अब अगर हम लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम की बात करें यहाँ पर, तो यहीं पर भी सेकेंड इंटरकास्टल स्पेस में ही हमारी पल्मोनरी एरिया होती है, यहाँ पर हम प्लेस करके हार्ट साउंड सुन सकते हैं। अब अगर हम बात करें तो ये जो थर्ड इंटरकास्टल स्पेस होता है, यहाँ पर जो हमारी एक इर्थ एरिया होती है, जहाँ पर हमें एस2 साउंड जो है हमें अच्छे से सुनाई देता है। देन अगर हम बात करें जो फोर्थ इंटरकास्टल स्पेस होता है, ये यहाँ पर हमें
ट्राइकस्पिड एरिया होती है और ट्राइकस्पिड जो साउंड है वो अच्छे से सुनाई देता है। और जो हमारी फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस है, यहाँ पर हमारी जो है कौन सी एरिया होती है, बाइकस्पिड एरिया होती है, जिसको हम मिट्रल एरिया के नाम से भी जानते हैं, तो वहाँ पर भी हमें सुनाई दे सकती है। तो ऐसे बेसिकली देखा जाए तो हमारे हार्ट साउंड को सुनने के लिए 4 एरियाज हैं, पर इस एरिया भी S2 साउंड के लिए होती है, तो वैसे 5 बोल देते हैं पर बेसिकली 4 होते हैं। कौन कौन से, इधर आपके एओर्टिक एरिया, देन जस्ट अपोजिट पल्मोनरी एरिया, देन ट्राइकस्पिड एरिया और बाइकस्पिड एरिया। तो ये एरियाज होते हैं जहाँ पर हम स्टेथोस्कोप के चेस्ट पीस को प्लेस करके और हम हार्ट साउंड को अच्छे से सुन सकते हैं। अब अगर हम बात करें लंग साउंड को कैसे सुनते हैं, तो आपको पता होगा लंग साउंड पहले कौन कौन सी होती है। नॉर्मली जो हमारे लंग साउंड होते हैं वो हमारे होते हैं ब्रेकियल साउंड, है ना। देन क्या होता है, ब्रेकियो बेसिकुलार साउंड और देन बेसिकुलार साउंड, ऐसे साउंड्स होते हैं। तो जो ब्रेकियल साउंड होती है यहाँ पर जो है हम अपना ये स्टेथोस्कोप प्लेस करके सुन सकते हैं। बहुत माइनर सुनाई देगा, अगर बहुत ध्यान से सुनेंगे तो भी सुनाई देगा। देन अगर थर्ड इंटरकास्टल स्पेस की हम अगर बात करें चेस्ट में, तो वहाँ पर जो है चेस्ट को प्लेस करेंगे तो हमें ब्रेकियो बेसिकुलर एरिया जो है वहाँ पर, और वो साउंड हमें सुनाई देगा। और ब्रेकियल साउंड जो है मतलब इस जितनी भी हमारे चेस्ट का एरिया होती है और वहाँ पर जो है हम प्लेस करते जाएंगे हर इंटरकास्टल स्पेस में, तो हमें मोस्टली क्या होता है कि लंग साउंड कम इसलिए हमें सुनाई देती है क्योंकि हार्ट जो है बहुत तेज़ी से पंप करता है, हार्ट साउंड तेज होती है। तो इसको हम जब बहुत ध्यान से सुनेंगे तभी सुनाई देगा। अदरवाइज हार्ट साउंड जो है लंग साउंड से जो है मिक्स हो जाएगी और लंग्स जो हमारा हार्ट साउंड है वो तेज रहेगा, तो हमें उतनी आसानी से सुनाई नहीं देगा। ये हमारा रहा स्टेथोस्कोप के बारे में, जो कि हमारे लोग की ज़िंदगी है, इसी से हम लोग स्टार्ट करते हैं सारी चीज़ें। तो प्लीज़ वीडियो देखने का और ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। थैंक यू सो मच।